6-8 नवजातां ने गवाई जान। WHO यानी कि वर्ल्ड हैल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने एक स्टेटमेंट जारी किया है भारत विच बनन वाले कफ सिरप रिलेटेड। दिल्ली दे मैदान फार्मास्यूटिकल्स नूं किडनी डैमेज का जिम्मेवार मन्निया गया है। DGCI ने इस गल ते चुप्पी दिखाई है, जबकि मैदन फार्मा इस गल ते कोई कमेंट नहीं करना चाहते। WHO के डायरैक्टर जनरल टेड्रोस अधनोम का कहना है कि इन्वेस्टिगेशन की जाएगी। अफ्रीका के बहुत सारे बच्चे रैनल प्रॉब्लम्स का शिकार हो चुके हैं। ये प्रॉब्लम्स उन्होंने पैरासीटामोल सिरप लैन तो 3 ਤੋਂ 4 दिन बाद हुई। अगस्त विच 28 लोगों की जान गई सी ते उस टाइम ये अनुमान लाया गया सी कि इस दी गिनती वधेगी। WHO वालों ये दवाइयां नूं ना खाण दी नसीहत दी गई है। प्रोमीथेज़ीन ओरल सॉल्यूशन, कैफेक्समिलीन कफ सिरप ते मैग्रीप एंड कोल सिरप इन्हां नूं बैन कर दिता गया है। WHO का कहना है कि होर भी मुल्कां विच ये इलीगल तरीके नाल बेचियां गईयां हन, पर हजे तक गांबिया का नाम सामने आया है। लैबोरेटरी टेस्ट विच इह सामने आया है कि डिथिलाइन ग्लाइकोल ते इथिलीन ग्लाइकोल की मात्रा सहनयोग नहीं है ते उसका सेवन हानिकारक दस्सिया गया है। WHO का कहना है कि डिथिलीन ग्लाइकोल ते इथिलीन ग्लाइकोल बहुत जहरीले तत्त हैं ते उल्टी, डायरिया, सिर दर्द ये सारे उन्हां दवाइयां दे साइड इफैक्ट्स हैं। नैशनल रैगूलेटरी अथॉरिटीज़ वालों जांच होने तक इन्हां नूं जहरीले ते खतरनाक घोषित किया गया है। 6-8 नवजातां ने गवाई जान। WHO यानी कि वर्ल्ड हैल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने एक स्टेटमेंट जारी किया है भारत विच बनन वाले कफ सिरप रिलेटेड। दिल्ली दे मैदान फार्मास्यूटिकल्स नूं किडनी डैमेज का जिम्मेवार मन्निया गया है। DGCI ने इस गल ते चुप्पी दिखाई है, जबकि मैदन फार्मा इस गल ते कोई कमेंट नहीं करना चाहते। WHO के डायरैक्टर जनरल टेड्रोस अधनोम का कहना है कि इन्वेस्टिगेशन की जाएगी। अफ्रीका के बहुत सारे बच्चे रैनल प्रॉब्लम्स का शिकार हो चुके हैं। ये प्रॉब्लम्स उन्होंने पैरासीटामोल सिरप लैन तो 3 ਤੋਂ 4 दिन बाद हुई। अगस्त विच 28 लोगों की जान गई सी ते उस टाइम ये अनुमान लाया गया सी कि इस दी गिनती वधेगी। WHO वालों ये दवाइयां नूं ना खाण दी नसीहत दी गई है। प्रोमीथेज़ीन ओरल सॉल्यूशन, कैफेक्समिलीन कफ सिरप ते मैग्रीप एंड कोल सिरप इन्हां नूं बैन कर दिता गया है। WHO का कहना है कि होर भी मुल्कां विच ये इलीगल तरीके नाल बेचियां गईयां हन, पर हजे तक गांबिया का नाम सामने आया है। लैबोरेटरी टेस्ट विच इह सामने आया है कि डिथिलाइन ग्लाइकोल ते इथिलीन ग्लाइकोल की मात्रा सहनयोग नहीं है ते उसका सेवन हानिकारक दस्सिया गया है। WHO का कहना है कि डिथिलीन ग्लाइकोल ते इथिलीन ग्लाइकोल बहुत जहरीले तत्त हैं ते उल्टी, डायरिया, सिर दर्द ये सारे उन्हां दवाइयां दे साइड इफैक्ट्स हैं। नैशनल रैगूलेटरी अथॉरिटीज़ वालों जांच होने तक इन्हां नूं जहरीले ते खतरनाक घोषित किया गया है।